बारिश उसी दिन शुरू हुई थी जिस दिन वह गांव छोड़कर गया, और फिर वह कभी सच में रुकी ही नहीं। साल बीतते गए, लेकिन हर गली में एक याद थी, हर छत पर एक पुरानी आवाज। उसे यकीन था कोई उसका इंतजार कर रहा है, कोई जो उसकी खामोशी समझता है। लेकिन आज वह घर खाली था। बारिश जैसे बार बार पूछ रही थी, क्या वो यादें सच थीं या सिर्फ एक अकेले दिल का सपना। बारिश में खड़ा पूरी तरह भीगा हुआ उसे आखिर समझ आ गया, कुछ लोग सिर्फ यादों में ही रहते हैं,